क्या आपने कभी किसी को दांत पीसते हुए सुना है? इसे हम टीथ ग्राइंडिंग कहते हैं या ब्रुसिज्म भी कहते हैं। ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन के अनुसार दांत पीसना अक्सर इंटरनल विंड और लीवर की परेशानी को दर्शाता है। मतलब जब लीवर में एनर्जी इम्बैलेंस हो जाती है तो ये आदत उभर सकती है। बच्चों में अगर नींद के दौरान दांत पीसने की आदत हो तो यह एनर्जी फ्लो में ब्लॉकेज या लोकल कंजेशन का संकेत हो सकती है। इसे हम की स्टैग्नेशन या डाइजेस्टिव डिस्टरबेंस भी कहते हैं। तो याद रखिए कि जब दांत पीसना सिर्फ एक हैबिट नहीं है, बल्कि यह आपके शरीर की अंदरूनी स्थिति की ओर इशारा भी करती है और मोस्टली इसके लिए हम लीवर की स्टैग्नेशन का ही ट्रीटमेंट करते हैं। धन्यवाद साथियों।